शहर की ऊंची इमारतें। एक आदमी ऊंची बिल्डिंगों के बीच रहता था, लेकिन दिल से बहुत अकेला था। खिड़की पर बैठा कबूतर। वो रोज आदमी की खिड़की पर आता और दाना खाकर मुस्कुरा जाता। आदमी को लगा ये बस एक पक्षी है, पर असल में वो उसकी तन्हाई का साथी था। एक दिन आदमी नीचे गिरा हुआ दिखता है। कबूतर अपने पंखों से उसे उठाकर खड़ा करता है। आदमी रोने लगता है, क्योंकि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।